हो गया पूर्ण अज्ञातवास, पांडव लौटे वन से साहस पावक के कनक सदृश, तप कर वीरत्व लिए कुछ और निखर, नस नस में तेज प्रवाह लिए कुछ नया उत्साह लिए। सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है, सुरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते, विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। मुख से न कभी उप कहते, संकट का चरण न कहते, जो आ पड़ता सब सहते हैं, उद्योग निरत निज रहते हैं, सूलों का मूल नसाने को, बढ़ खुद विपत्ति पर छाने को। है कौन विघ्न ऐसा जग में टीक सके, वीर नर के मग में खम ठोक ठेलता है, जब नर पर्वत के जाते पांव उखड़, मानव जब जोड़ लगाता है, पत्थर पानी बन जाता है। गुड़ बड़े एक से एक प्रखर है छिपे मानवों के भीतर, मेहंदी में जैसे लाली हो, वर्तिका बीच उजियाली हो, बत्ती जो नहीं जलाता है, रोशनी नहीं वो पाता है, पीसा जाता है जब इछु दंड धरती, रस की धारा अखंड मेहंदी जब सहती है, प्रहार बनती ललनाओं का श्रृंगार, जब फूल पिरोए जाते हैं हम उनको गले लगाते हैं। वस्तुता का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ, अतुलित यशक्रेता कौन हुआ, नव धर्म प्रणेता कौन हुआ, जिसने न कभी आराम किया, विघ्नों में रहकर नाम किया। जब विघ्न सामने आते हैं, सोते से हमें जगाते हैं, मन को मरोड़ते हैं, पल पल तन को झकझोरते हैं, पल पल सतपथ की ओर लगाकर ही जाते हैं, हमें जगाकर ही वाटिका में नौ एक नहीं आराम और रण एक नहीं बढ़ता, अखंड आतप अखंड पौरुष के साधन प्रचंड, वन में प्रसुम तो खिलते हैं, बागों में साल न मिलते हैं, कंकरिया जिनकी सेज सुधर छाया देता केवल हम पर, विपदाएं दूध पिलाती हैं, लोरी आदियां सुनाती है, जो लाक्षागृह में जलते हैं वही सूरमा निकलते हैं, बढ़कर विपत्तियों पर छा जा मेरे किशोर, मेरे ताजा जीवन का रस छन जाने दो, तन को पत्थर बन जाने दो, तू स्वयं तेज का भयकारी है, क्या कर सकती चिंगारी है। वर्षों तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चूम चूम, सह धूप घाम पानी पत्थर, पांडव आए कुछ और निकर, सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखें आगे क्या होता है। मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए। दो न्याय अगर तो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम, हम वही खुशी से खाएंगे, परिजन पर हसीना उठाएंगे। दुर्योधन वह भी दे न सका आशीष, समाज की ले न सका, उल्टे ही हरि को बांधने चला, जो था असाध्य साधने चला, जब नाश मनुष्य पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। हरि ने भीषण हुंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया, डगमग डगमग दिग्गज डोले, भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर बढ़ाकर साथ मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे। यह देख गगन मुझ में लय है, यह देख पवन मुझ में लय है, मुझ में विलीन झंकार सकल, मुझ में लय संसार सकल, अमृत फूलता है, मुझ में संगार झूलता है, मुझ में उदयाचल मेरा दत्त बाल, भूमंडल वक्ष स्थल विशाल, भुज परिधि बंद को घेरे हैं, मैनाक में रूपक मेरे हैं, और दीप्ते जो ग्रह नक्षत्र निकट सब है मेरे, मुख के अंदर दृग हो तो दृश्य कांड देख, मुझ में सारा ब्रह्मांड देख, चर अचर जीव जग क्षर अचर, नस्वर मनुष्य सुर जाति अमर, सतकोटि सूर्य सतकोटि चंद्र सतकोटि सिंधु भर, सतकोटि विष्णु ब्रह्मा महेश, सतकोटि जिष्णु जलपद धनेश, सतकोटि रुद्र सतकोटि काल, सतकोटि दंडधर लोकपाल, जंजीर बढ़ाकर साधिने, हाँ हाँ दुर्योधन बांधिने। भूलो कतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख, यह देख जगत का आदि सृजन, यह देख महाभारत का रण, मृतकों से पटी हुई भू है पहचान, कहां इसमें तू है। अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पाताल देख, मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख, सब जन्म मुझी से पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं, जिह्वा से करती ज्वाल सघन, सांसों में पाता जन्म कौन, पर जाती मेरी दृष्टि जिधर, हंसने लगती सृष्टि उधर, मैं जब भी मूदता हूं लोचन, छा जाता चारों ओर मरण, बांधने मुझे तू आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है, यदि हमें बांधना चाहे मन, तो पहले बाध अनंत गगन, सुने को जो साध न सकता है वो मुझे बाध कब सकता है। और हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री के मूल को ना पहचाना, तो ले
अब मैं भी जाता हूं, अंतिम संकल्प सुनाता हूं, याचना नहीं अब रण होगा, जीवन जय या कि मरण होगा। टकराएंगे नक्षत्र निकर, बरसेगी भू पर वग्नि प्रखर, फन से सनाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा। दुर्योधन रण ऐसा होगा फिर कभी नहीं जैसा होगा, भाई पर भाई टूटेंगे, विषबान बूंद से छूटेंगे, वायस श्रृंगार सुख लूटेंगे, सौभाग्य मनुष्य के फूटेंगे, और आखिर तू भूषाई होगा, हिंसा का परदाई होगा। थी सभा सन, सब लोग डरे, चुप थे या थे बेहोश पड़े, केवल दो नर न अघाते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे, कर जोड़ खड़े पर मुदित निर्भय, दोनों पुकारते थे जय जय। तीसरा है, भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले, सामने कर्ण सकुचाया था, आ मिला चकित भरमाया सा, हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चले उसे अपने रथ पर, रथ चला परस्पर बात चली, समदम की टेढ़ी घात चली, शीतल को हरि ने कहा हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय, हो विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विषव्यंग कहां तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है, चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती की मरण केवल, हे वीर तुम ही बोलो अकाम क्या, वस्तु बढ़ी थी 5 ग्राम, वह भी कौरव को भारी है, मति गई मूड की मारी है, दुर्योधन को बोधू कैसे, इस रण को अवरोधू कैसे, सोचू क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा, बाहर सोनित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार, निरसन विस्वण बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे, चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओट धरूं, सब राह बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने, तो शांति नहीं जल सकती है, समरा अग्नि अभी टल सकती है, पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन, तेरे बल की ही आस उसे, तुझसे जय की विश्वास उसे, तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा, क्या अघटनी घटना कराल, तू पृथा कुछ का प्रथम लाल, बंसूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है, सर चाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर, मां का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी, किस्मत के फेरे में पड़कर प्रेम बसा दुश्मन के घर, निज बंधु मानता है पर को कहता है शत्रु सहोदर को, पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहा मान इतना मेरा, चल होकर संग अभी मेरे, है जहां 5 भात तेरे, बिछुड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद मनाएंगे, कुंती का तू ही तनय ज्येष्ठ, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ, मस्तक पर मुकुट धरेंगे, हम तेरा अभिषेक करेंगे, हम आरती सम्मोद उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे, पद पात्र भीम पहनाएगा, धर्म धीर चवर ढुलाएगा, प्रहरे पर पाठ प्रहर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे, भोजन उतरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी, आह क्या दृश्य सुबह होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा, सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे, खोई मणि को सब पाएगी, कुंती फूली ना समाएगी, रण अनासय रुक जाएगा, कुरुराज स्वयं झुक जाएगा, संसार बड़े सुख में होगा, कोई ना कहीं दुख में होगा, सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे, कुरु राज्य समर्पण करता हूं, साम्राज्य समर्पण करता हूं, यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे, कौरव का तज रण रोक सके, तू का हर भावी शोक सके, सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ, फिर कहा बड़ी यह माया है जो कुछ आपने बताया है, दिनमणि से सुनकर वह कथा मैं भोग चुका हूं, ग्लानि व्यथा जब ध्यान जन्म का धरता हूं, उन्मन यह सोचा करता हूं, कैसी होगी वह मां कराल, निज तन से जो शिशु को निकाल धाराओं में धर आती है, अन्यथा जीवित दफनाती है, सेवती मास 10 तक जिनको पालती, उदर में रखकर जिसको जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है, आती फिर उसको फेंक कहीं नागिन होगी, वह नारी नहीं है कृष्ण, आप चुप ही रहिए, इस पर न अधिक कुछ भी कहिए, सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस मां ने मेरा किया जनन, वह नहीं नारी कुल पाली थी
सर्पिणी परम विकराली थी, पत्थर समाज उसका हे था, सुत से समाज बढ़कर प्रियता, गोदी में आग लगा करके मेरा कुल वंश छिपा करके दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया, माँ का पै भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। या तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भौ मुझ पर तनी रही, कन्या वह रही अपरिणिता, जो कुछ बिता मुझ पर बिता, मैं जाति गोत्र से हीन दीन, राजाओं के सम्मुख मलिन, मैं रोज अनादर पाता था, वह का शूद्र पुकारा जाता था, पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी कटी नहीं, मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था, सब देख रही दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई व्यथा, छिप कर भी तो सुधि ले न सकी, छाया आंचल की दे न सकी, पांच तने फूली फूली, दीन दात बड़े सुख से भूली, कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही, क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है, क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुत के धन धान गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अन्यथा मन के घबराने पर। नारियां सदै हो जाती हैं, बिछड़े को गले लगाती हैं, कुंती जिस भय से भरी रही,